पहले पृथ्वी के सबसे महान निंजा ने ब्रह्मांड को मॉन्स्टर गैल्वेनॉक्स से सुरक्षित रखने के लिए खुद का बलिदान दिया था। 10 साल बाद सभी रेंजर्स ने महान निंजा पावर स्टार्स की रक्षा करने के लिए कई लड़ाइयां लड़ी। आखिरकार गैल्वेनॉक्स की हार हुई, पर क्रूर मैग्नेमोनियस बच निकली और उसने इरादा कर लिया कि वो उन स्टार्स पर कब्जा करके रहेगी। अब हीरोज की सिर्फ एक ही टीम उसे रोक सकती है। माफ करने का वक्त आ गया। वो है पावर रेंजर्स सुपर निंजा स्टील। ठीक है आइजैक, अब तुम हमें अपनी ट्रिक दिखाओ। अच्छा था, बस प्रैक्टिस करते रहो। थैंक्स, मुझे मैजिक क्लब बहुत पसंद है। याद रखो, जादू में विश्वास करो पर खुद पर भी विश्वास करो, ये सबसे जरूरी है। थैंक्स प्रेस्टन, तुम जैसा कोई नहीं। ये तो मेरा काम है। मैंने कर ही लिया था। बाप रे, हमें ये सब साफ करना होगा। मॉन्टी और विक्टर, तुमने कब मैजिक क्लब ज्वाइन किया? ओह, जब हमें पता चला कि यहाँ लड़कियों को इम्प्रेस किया जा सकता है। अब यहाँ देखो, वश में करने की कला। अपनी नजर इस घड़ी पर रखो, तुम्हें नींद आ रही है। और अब जब मैं कहूँगा चिकन, तो तुम बन जाओगे एक चिकन। संभलकर! रुक जाओ! अरे क्या कर रहे हो? तुमने सब कुछ खराब कर दिया। बस करो! रुको! ये क्या हो रहा है? मैं 2 मिनट के लिए बाहर क्या गया? क्लासरूम का नक्शा बदल दिया। एक मधुमक्खी अंदर आ गई। सॉरी, माफ कर दीजिए मिस्टर लंच। सॉरी काफी नहीं है। मैंने तुम्हें अपना क्लासरूम तुम्हारे मैजिक क्लब के लिए दिया था, पर तुमने यहाँ सब उथल पुथल कर दिया। अब मेरे क्लासरूम में कोई मैजिक क्लब नहीं होगा, बस। और कोई इस मधुमक्खी को यहाँ से निकालो। यहाँ मैजिक क्लब नहीं होगा। अब चलो सो जाओ। अरे यार, ये यहाँ क्या कबाड़ फैला रखा है और कहाँ? क्या है? आप काम के वक्त सो रहे हैं? हेलो प्रिंसिपल। जरा ये कमरा देखिए। अगर मैं आपको ना जगाती तो ना जाने यहाँ क्या हो गया होता। मैं सो रहा था, समझ में नहीं आ रहा ये कैसे हो गया। ठीक है, अब ध्यान दीजिए क्योंकि मैं आपको बताती हूँ क्या हो रहा है। अपना सामान बांधिए, आपकी नौकरी गई। क्या? जल्दी चलो ब्रैक्स। ओडियस, अब बहुत हो गया। अब आपको अपना वादा पूरा कर लेना चाहिए। तुम मुझसे कुछ डिमांड करने की पोजीशन में नहीं हो चाइनामैन। नहीं, आप क्या कर रही हैं? प्लीज। लगता है तुम्हारा पर्दाफाश हो गया। तुम तो कुछ ज्यादा ही छोटे हो, बहुत ही छोटे। मुझे माफ करना मैडम, आपने मुझे बड़ा बनाने का वादा किया था। अब मैं उस रोबोट में और नहीं रह सकता। तुम सच में बड़े होना चाहते हो तो मेरा काम करो। तुम रेंजर्स के दोस्त को जानते हो, उसका नाम है मिक। उसे मेरे पास ले आओ और मैं तुम्हें बड़ा कर दूंगी। पर मैं ये कैसे करूँगा? आसान है, मेरे पास एक नया हथियार है जिसे तुम आजमाओगे। ये तुम्हारे लिए थोड़ा बड़ा है पर इसका इलाज है मेरे पास। बहुत अच्छा है। आओ।
जाकर पकड़ो मिक को। देखा, जब हम 5 एलिमेंट्स की ताकत एक साथ करते हैं तो उससे काफी मजबूत बैरियर बन जाता है। कमाल है, हम इसमें मॉन्स्टर्स को पकड़कर उन्हें भागने से रोक सकते हैं। ओह, तुम आ गए। हे प्रेस्टन, मुझे अपना एलिमेंट स्टार देने के लिए थैंक्स। नो प्रॉब्लम। क्या तुम अब भी मिस्टर लंट वाली बात से परेशान हो? देखो, उनकी नौकरी मेरी वजह से ही गई है। वेल, मुझे लगता है हमें उनकी नौकरी वापस दिलाने का रास्ता सोचना चाहिए। हाँ, वो बहुत ही अच्छे ड्रामा टीचर हैं। उन्हें सब पसंद करते हैं। ये सच है। सब उन्हें पसंद करते हैं। तुम सही हो, तुम सही हो। अगर हमें पूरे स्कूल का सपोर्ट मिल जाए तो कैसा रहेगा? उससे बात बनेगी। हाँ। हे, क्या तुम मिस्टर लंट के इस पिटीशन पर साइन करोगे? हाँ, क्यों नहीं? थैंक्स। वो बहुत ही अच्छी टीचर है। हाँ, बिल्कुल। बस पिटीशन पर यहाँ साइन कर दो। थैंक्स। मुझे मदद करनी है। हम चाहते हैं कि उन्हें उनकी नौकरी वापस मिल जाए। हाँ, क्यों नहीं? हे गाइस, हमें 43 सिग्नेचर्स मिले। तुम्हें कितने मिले? हमें मिले 39 और हमें मिले हैं 44। ये काफी अच्छा है। तुम्हें लगता है इतने काफी होंगे? ये पता लगाने का मौका सामने ही है। प्रिंसिपल हेस्टिंग्स। क्या बात है प्रेस्टन? हमें मिस्टर लंट को रखने के हमारे पिटीशन पर 126 सिग्नेचर्स मिले हैं। सब उन्हें पसंद करते हैं। क्या आप उन्हें वापस नौकरी पर रखने के बारे में सोचेंगी? अफसोस ये मुमकिन नहीं है। एक टीचर का क्लास में सोना माफी के काबिल नहीं होता। पर कभी ना कभी गलतियां तो सबसे होती हैं। होती होंगी, पर मेरा फैसला फाइनल है। पिटीशन से बात नहीं बनी। हाँ, मैं हार नहीं मानूंगा। हमें बस कोई और प्लान बनाना होगा। मुझे यकीन है तुम कुछ न कुछ सोच ही लोगे अपने निंजा दिमाग से। क्या बात है रेडबॉट? सर्किट्स की कसम, हिल प्रेस्ट क्वारी में बस करने एक्टिविटी हो रही है। ठीक है दोस्त, हम देखते हैं। चलो दोस्तों, हम वहाँ चलते हैं। बाइक्स पर जाते हैं। वो क्या था? हेलो, शायद मेरी नजरों का धोखा था। सरप्राइज! अब ये क्या है? पकड़ लिया। बस कैंप्स उनकी जगह पर है। अब देखते हैं हमारा डिस्ट्रैक्शन प्लान कामयाब हुआ या नहीं। ये तो ब्रैक्स है। तो तुमने मुझे ढूंढ लिया। अब और चालाकी नहीं। इस बार तुम हमसे बचकर नहीं जा पाओगे ब्रैक्स। बातें बहुत हुई ना समझ रेंजर्स। अब अपनी तबाही के लिए तैयार हो जाओ। रेडी दोस्तों, चलो हो जाए। चलो आ जाओ। चलो अपनी एलिमेंट शील्ड ट्राई करें। ग्रेट आइडिया। ठीक है। हाँ। क्या? हे ब्रोडी, पकड़ो। थैंक्स ब्रो, मैं ब्रैक्स से निपटता हूँ। एलिमेंट स्टार लॉकिंग, निंजा स्पिन। बहुत अच्छे रेंजर्स, तुमने मेरे लिए रेड रेंजर को पकड़ लिया। अब मैं इसे खत्म कर दूंगा। तो मैं तुम्हें करूंगा। सुपरस्टार ब्लेड, सुपर स्पीड। ब्रोडी, तुम ठीक हो? ओह नो, क्या हुआ? मेरा
पावर स्टार। तुम्हारे सबसे ताकतवर मूव्स भी मुझे नहीं रोक सकते। तुम्हारा वक्त पूरा हुआ रेंजर्स। बेवकूफो, तुम भले ही बच निकले पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि अब हमारे पास है मेक। ये डैमेज वैसा ही है जैसा फॉक्सट्रॉन ने तुम्हारे ज़ोर स्टार्स के साथ किया था। गुड, तो इसे ठीक कर सकते हैं, है ना? हाँ, पर इसे ठीक करने में वक्त लगेगा। हाँ, मिक के बिना तो और भी ज्यादा वक्त लगेगा। क्यों? कहाँ है वो? मैंने उसे घंटों से नहीं देखा है। अजीब है। अब शायद वो कोई क्लास ले रहा हो। शायद। हे गाइस, मिस्टर लंट ने पैकिंग पूरी कर ली है, तो हमें जाकर उन्हें अलविदा कह देना चाहिए। यार, ये अच्छा नहीं हो रहा। काश कि प्रिंसिपल भी मिस्टर लंट वाली ये गलती कर दें ताकि उन्हें पता चले कि कैसा लगता है। अरे हाँ, कैल्विन, तुम जीनियस हो। अगर वो वैसी गलती कर दें तो? ओके प्रेस्टन, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? कल मिलते हैं प्रिंसिपल हेस्टिंग्स। ठीक है, मैं भी बस निकल ही रही हूँ। बाय बाय। अब जल्दी सो जाओ। मिस्टर लंट। हाँ हेली, क्या बात है? मुझे आपको थैंक यू कहना था। अगर आपने मुझे प्ले में नहीं लिया होता तो मुझे स्टेज के डर से कभी छुटकारा नहीं मिलता। मुझे इस बात की खुशी है, तुमने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। थैंक यू। हम सब आपको यहाँ बहुत मिस करेंगे। थैंक यू हेली। ओह, देखिए आपकी चाबियाँ गिर गई हैं। नहीं, ये मेरी नहीं है। हेस्टिंग्स, ओह ये तो प्रिंसिपल हेस्टिंग्स की है। ओह, जरा वक्त देखिए, अब मुझे चलना चाहिए। बाय मिस्टर लंट। बाय हेली। काम हो गया, वो अंदर जा रहे हैं। ये क्या हो रहा है? प्रिंसिपल! बहुत अच्छे, उम्मीद है बात बन जाएगी। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल हेस्टिंग्स! क्या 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 हुआ? क्या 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 हुआ? क्या हुआ? मेरे ख्याल से आप सो गई थी। मुझे ये चाबियां पार्किंग लॉट में मिली, शायद आपकी हैं। वेल हाँ, मेरी है। थैंक यू। मुझे याद है मैंने कुछ कॉपीज बनाई और फिर शायद अब सही है। मैं सो गई थी। अच्छा हुआ कि आप अंदर आ गए। चलिए कोई बात नहीं, अब पहले ये सब साफ कर लेते हैं। अगर मेरे साथ हुआ है तो किसी के भी साथ हो सकता है। मिस्टर लंट, मुझे आपको एक छोटी सी गलती के लिए नौकरी से नहीं निकालना चाहिए था। मैंने बहुत सख्ती बरती। आप सच कह रही हैं? और नहीं तो क्या। और पता है, आज आपके एक स्टूडेंट प्रेस्टन टियान ने मुझे एक पिटीशन दी जिस पर 100 सिग्नेचर्स थे। वो सभी उन स्टूडेंट्स के थे जो चाहते थे कि आप स्कूल में रहें, और मैं बेवकूफ थी जो उनकी बात नहीं मानी। तो क्या आप स्कूल में रहेंगे? हाँ, ओ खुशी से। काम पूरा हुआ। कोशिश करते हैं। मिक नहीं आया? हाँ नहीं, और हम अब तक तुम्हारा पावर स्टार ठीक नहीं कर पाए। सेकंड स्ट्रीट की पास वाली गली में बस कनेक्टिविटी हो रही है, तुम्हें जाकर देखना चाहिए। हमें तुम्हारे बिना ही मैनेज करना पड़ेगा। ओ रुको, तुम ये लो, मेरा स्टार ठीक होते ही मैं भी आ जाऊंगा। लायन फायर आर्मर स्टार तुम्हारे काम आएगा। ओके ठीक है।
आपका हथियार बिग पर काम कर गया। अब क्या आप मुझे अपना बड़ा प्लान बताएंगी? ओ डायनामॉन, तुम जानते हो मैं उसे सरप्राइज रखना चाहती हूँ। देख लेना, जल्द ही सारा सुपर स्टील, वो नेक्सस स्टार और पूरा ब्रह्मांड मेरे कब्जे में होगा। और हमारी डील का क्या? मुझे बड़ा बना दीजिए ताकि मैं इस रोबोट बॉडी को छोड़ सकूं। उससे पहले तुम एक छोटा सा काम करो, रेंजर्स को खत्म कर दो। देखो वो आ रहे हैं। मैं उन्हें मिटा दूंगा। डायनामॉन, तुम यहाँ क्यों आए हो? तुम्हें नहीं पता, मैं तुम सबको खत्म करने आया हूँ। वॉर करने का वक्त आ गया। पावर स्टार्स, लॉक इन। रेडी। निंजा स्पिन। डार्क स्टोन बैरियर। रेंजर चूहे। लाइन फायर आर्मर स्टार, लॉक इन। चलो देखे आर्मर मेरे लिए काम करता है या नहीं। निंजा स्पिन। आग की ताकत होगी दुश्मन की शामत। लाइन फायर ब्लू। काम कर गया और बहुत अच्छा लग रहा है। अब मुझे भी पावर अप करना चाहिए। सुपरस्टार मोड स्टार, लॉक इन। सुपरस्टार मोड एक्टिवेट। निंजा स्पिन। दिखाओ तुममें कितना दम है। निंजा स्पिन। लाइन फायर निंजा स्पिन। सुपरस्टार सुपरचार्ज। लाइन फायर फ्लेम स्ट्राइक। ये तो आसान था। सरप्राइज रेंजर्स, मुझे तो खरोच भी नहीं आई। ये तो आसान था। सरप्राइज रेंजर्स, मुझे तो खरोच भी नहीं आई। चलो उसे दिखा दे प्रेस्टन। इसकी हार पक्की है। ठीक से पकड़ लो। एरो ब्लास्ट। चेहरे पर नहीं। ये क्या? मेरा पावर स्टार ठीक हो गया। क्या हुआ है? ब्रूटी देखो। ओह नो, उन्होंने मेरा असली रूप देख लिया। असली वाला डायनामॉन? वो तो एक छोटा मॉन्स्टर है जो बड़ा दिखने की कोशिश कर रहा है। तुमने भले ही मेरी रोबोट बॉडी तबाह कर दी, पर मैं तुमसे नहीं डरता। तुम इसकी कीमत चुकाओगे। और यस, मुझे बड़ा कर दो। आपको लगता है वो साइज में ज्यादा देर तक टिक पाएगा? ठीक है, इतना ही है तो उसे बड़ा कर दो। yippee! अभी करता हूँ। चलो छोटे डायनामॉन की बड़ी इच्छा पूरी करें। हो जाओ। आखिरकार मेरा सपना सच हुआ। मुझे पता है उसकी असली जगह उसे कौन दिखा सकता है। निंजा फ्यूजन स्टार, लॉक इन। एक साथ आओ। निंजा स्पिन। Ninja Fusion Sword ready! Ninja Super Steam Wars ready! Master Slash! Oh no! उसने तो उसे आसानी से रोक दिया। टॉक्सिक टैंगल! बड़ा होकर बहुत अच्छा लग रहा है। हमें ऐसा कुछ चाहिए जो और भी ताकतवर हो। मेरे पास एक आइडिया है। लाइन फायर ज़ॉर्ड स्टार, लॉक इन। निंजा स्पिन। यस, हम छूट गए। अब चलो उसे सबक सिखाते हैं। निंजा अल्ट्रा ज़ॉर्ड, एक साथ आओ। निंजा स्पिन। Ninja Ultra Sword ready! Ninja Ultra Strike! मैं चला ऊपर।
चलो अब इसे खत्म करें। सही कहा प्रेस्टन। शुरू करो फाइनल अटैक, निंजा स्पिन। Ninja Super Steel Blaster, energized. Ninja Blaster Blast, final attack. मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। हमने कर दिया। शो हुआ खत्म, निंजास में है दम। अब हम क्या करें प्रेस्टन? क्लब को प्रैक्टिस के लिए जगह चाहिए। शायद हमें यहीं प्रैक्टिस करनी चाहिए। ये ठीक रहेगा ना? तुम पागल हो क्या प्रेस्टन? सब मेरे जादू के सीक्रेट्स देख लेंगे, या नहीं? प्रेस्टन, तुमसे बात कर सकता हूँ? जी बिल्कुल। मैंने तुम्हें और तुम्हारे दोस्तों के बनाए हुए उस पिटीशन के बारे में सुना। थैंक यू। मैं बता नहीं सकता मुझे कितनी खुशी हुई। You're welcome। और सच कहूँ तो हमने ये स्टूडेंट्स के लिए भी किया। आपके बिना समको भाई में वो बात नहीं रहती। और मैंने अपना फैसला बदल दिया है। अब तुम अपनी मैजिक क्लब मीटिंग्स मेरे क्लासरूम में कर सकते हो, बस उसे खराब मत करना। और अगर मैं सो जाऊं तो प्लीज मुझे जगाना। हाँ ठीक है। बात प्रेस्टन! तो ये लो कैल्विन। हे, ये मेरा सैंडविच नहीं है। हे ब्रोडी, तुमने क्या ऑर्डर किया था? चिकन, चिकन, चिकन। और अब जब मैं कहूंगा चिकन तो तुम बन जाओगे एक चिकन। सर्किट्स की कसम, जल्दी बेस पर आओ। क्या बात है रेडबॉट? रेंजर्स, तुम्हें ये देखना चाहिए। ये तो मिक है। हे दोस्तों, हे, मेरे पेरेंट्स बीमार हैं, इसलिए उनसे मिलने जा रहा हूँ। एक मिनट, तुम लायन गैलेक्सी जा रहे हो? हाँ, पर फिक्र मत करो, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा। ठीक है। वेल, उम्मीद है तुम्हारे पेरेंट्स जल्दी ठीक हो जाएंगे। मुझे भी। हम मिलेंगे जल्द ही। बाय। बाय। बाय मिक। उस छोटे बेकार डायनामोन के जाने से किसी को फर्क नहीं पड़ता। अब चूंकि मेरे पास ये है, मैं अपने बड़े प्लान का पहला पड़ाव शुरू कर सकती हूँ। पर आपका डिवाइस एक ही इंसान पर काम करता है, आप इसे बड़ा नहीं बना सकती। अफसोस मैं नहीं बना सकती, पर ये बना सकता है। वेलकम बैक मेक। अब जरा बडोना को बताओ, तुम हमारी मदद कैसे करोगे? मैं एक ऐसा सैटेलाइट सिस्टम बनाऊंगा जो पूरे ग्रह पर ब्रॉडकास्ट कर सके। हाँ, मेरा दिमाग पर कब्जा करने वाला डिवाइस सही काम कर रहा है, तुम्हें नहीं लगता? ये कमाल है मैडम, हम अभी काम शुरू कर देते हैं। आखिरकार सब मेरे हिसाब से हो रहा है। अच्छे से सोना पावर रेंजर्स, क्योंकि इसके बाद तुम चैन की नींद नहीं सो पाओगे।